इसका नाम कुछ ऐसा है। तो यहाँ पर हमको पूरा इसको जोड़ना पड़ेगा। तो ये हमें खोल चुका है और यहाँ पर हमको मिलता है सब कुछ, जैसे कि ये उसका नाम है। ये अभी हमको जोड़ना होगा। तो सबसे पहले हमको एक डब्बा यहाँ पर रखना है। तो अभी हमको ऐसे, जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं हमको सारा कुछ। तो अभी हम उसको जोड़ने वाले हैं। लेकिन इसका जो छोटा सा ही बनेगा, लेकिन तो गाइस बन गया है हमारा ये सेटअप। तो अभी हम इसको ऐसे रखते हैं। ओ पहले वाला सेट गाइस, ये कुछ ज्यादा ही, ये बस उसके पास पहुंच गया था। तो क्या हो रहा है मेरे साथ? Yes! यस 1 point. ओ